क्या आप अपनी फैमिली के लिए एक रिलायबल और एफिशिएंट वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? आज हम IFB की 7 kg फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का डिटेल्ड रिव्यू करेंगे। ये अप्लायंस शानदार वॉश क्वालिटी, एडवांस टेक्नोलॉजी और एनर्जी एफिशिएंसी का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है, जो आपका डेली काम आसान बनाएगा। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड पावर स्टीम वॉश। ये वॉशिंग मशीन एक बेहद कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ आती है, जिसे आप अपने घर में आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अंदर शानदार 2x पावर स्टीम साइकिल दिया गया है, जो वॉश साइकिल के दौरान 99.99% जर्म्स को खत्म करता है और कपड़ों में रिंकल्स को भी काफी कम करता है। इसकी 7 kg कैपेसिटी 3 से 4 मेंबर्स वाली फैमिली के लिए एकदम आइडियल है। ये कॉम्बिनेशन आपको न केवल स्पेस सेविंग डिजाइन देता है, बल्कि प्रीमियम वॉश क्वालिटी और बेहतरीन हाइजीन भी सुनिश्चित करता है। एडवांस्ड वॉश टेक्नोलॉजी एंड ड्रम डिजाइन। बेहतरीन क्लीनिंग के लिए इसमें 3D वॉश टेक्नोलॉजी और एक्वा एनर्जी डिवाइस का उपयोग किया गया है, जो पानी को सॉफ्ट बनाकर डिटर्जेंट का बेहतर एक्शन सुनिश्चित करता है। डेलिकेट कपड़ों की सेफ्टी के लिए इसमें खास क्रेडल वॉश फीचर और प्रीमियम स्टेनलेस स्टील क्रेसेंट मून ड्रम दिया गया है। ये ड्रम डिजाइन पानी का एक जेंटल कुशन बनाता है, जिससे आपके महंगे कपड़े डैमेज होने से बचे रहते हैं। ये एडवांस्ड क्लीनिंग और फैब्रिक प्रोटेक्शन का सिस्टम आपकी लॉन्ड्री को एक बेहतरीन और सुरक्षित वॉशिंग एक्सपीरियंस प्रदान करता है। स्मार्ट फीचर्स एंड थ्राई शील्ड वारंटी। इस स्मार्ट अप्लायंस में लॉन्ड्री एड, टाइम सेवर, ऑटो डायग्नोसिस और ऑटो इम्बैलेंस कंट्रोल जैसे शानदार फीचर्स मौजूद हैं, जो आपके वॉशिंग एक्सपीरियंस को बेहद आसान और टेंशन फ्री बनाते हैं। इसके साथ ही आपको लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी और 100% पीस ऑफ माइंड के लिए इंडिया की बेहतरीन थ्राई शील्ड प्रोटेक्शन मिलती है। इसमें 4 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव मशीन वारंटी, 10 इयर्स की मोटर वारंटी और 10 इयर्स का स्पेयर सपोर्ट शामिल है। ये शानदार सेफ्टी और एडवांस्ड कंट्रोल आपके अप्लायंस की लाइफ को सालों तक सुरक्षित रखता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।